सगुन जोहर सगुन दराम। तो फाइनली विलेज का पार्ट 3 वीडियो आ गया है। देखो कितना खूबसूरत नज़ारा है। नहीं, नेचर से आप जितने ज़्यादा एक्सपेक्टेशन करोगे उतना ही कम हो जाएगा, क्योंकि नेचर हमें भर भर के देता है। शांति ही शांति। कितना पीसफुल माइंड होगा अगर ऐसी जगह में आप बैठेंगे तो यहाँ पर देखो बहुत सारे लकड़ी बाहर रखे हुए हैं। धूप देख रहे हो कितना, बहुत ही भयानक धूप था आज। काम हो रहा है, घर का साफ़ सफाई चल रहा है, जो मैंने पहले ही बोला था। बहुत धूल मिट्टी हो चुका है और यहाँ पर बहुत सामान इधर उधर बिखरे हुए हैं। तो चलो इन्हें कम कम करके हमें साफ़ करना पड़ेगा। मम्मी भी अभी खाना पका रही है, उसके बाद वो भी लग जाएगी। काम करते हैं, लेट्स गो। आप लोगों को मेरा अलग वर्जन ही देखने को मिलेगा, क्योंकि मैं इस तरह से कैप पहन के, स्कार्फ पहन के काम करने वाली हूँ।